बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। अच्छा व्यूअर्स, आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे कि इंजन में होने वाली नॉकिंग की बेसिक वजूहात क्या होती हैं, नॉक सेंसर क्या होता है, नॉक सेंसर की लोकेशन क्या होती है और नॉक सेंसर किस तरह से काम करता है, नॉकिंग और प्री इग्निशन में क्या डिफरेंस है, ये तमाम तर चीजें आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए कि इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो हमारे चैनल पे अपलोड होती रहती हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं नॉक सेंसर की। नॉक सेंसर की लोकेशन क्या है? नॉक सेंसर इंजन में, नॉक सेंसर आपको इंजन में इंजन ब्लॉक वाली साइड पे मिलेगा, इनटेक वाली साइड पे। जैसे कि नाम से जाहिर है, नॉक सेंसर, नॉक मीन दस्तक देना और सेंस उसको सेंस करना। तो बेसिकली ये इंजन में होने वाली अनप्रॉपर वाइब्रेशन उनका पता लगाता है। यहां तक तो हो गया सेंसर। अभी नॉकिंग को समझने के लिए हमें थोड़ा सा और डीप जाना पड़ेगा। अभी नॉर्मल कंडीशन में 4 स्ट्रोक इंजन में पिस्टन की 4 मूवमेंट्स होती हैं। पिस्टन के पहले स्ट्रोक यानी इनटेक स्ट्रोक में जब पिस्टन फुल नीचे की तरफ जाता है, जो एयर और फ्यूल का मिक्सचर होता है वो सिलेंडर के अंदर दाखिल हो जाता है। यानी कि पिस्टन जब इनटेक स्ट्रोक पे जाता है तो हवा और फ्यूल का जो मिक्सचर बना हुआ होता है वो सिलेंडर के अंदर दाखिल हो जाता है। उसके बाद शुरू होता है सेकंड स्ट्रोक यानी कि कंप्रेशन स्ट्रोक। अभी कंप्रेशन स्ट्रोक में जब पिस्टन नीचे से ऊपर की तरफ मूवमेंट करता है तो पिस्टन अपने अंदर हवा और फ्यूल के मिक्सचर को कंप्रेस करता है। जब वो कंप्रेस करके पिस्टन अपने लास्ट स्टेज पे पहुंच जाता है तो उसके बाद ऊपर लगा हुआ स्पार्क प्लग, स्पार्क होता है। स्पार्क प्लग के वहां पे स्पार्क होने के बाद एक धमाका होता है जिसकी वजह से दोबारा से पिस्टन जो है वो नीचे की तरफ मूवमेंट करता है, जिसे पावर स्ट्रोक कहते हैं। जब वो पिस्टन नीचे की तरफ मूवमेंट करता है तो वो अपने साथ एग्जॉस्ट गैसेस जो हैं उनको सिलेंडर के अंदर भर लेता है। ये हो गया जी थर्ड स्ट्रोक यानी कि पावर स्ट्रोक। उसके बाद फोर्थ स्ट्रोक का क्या? फोर्थ स्ट्रोक जो है वो एग्जॉस्ट स्ट्रोक होता है। जो गैसेस सिलेंडर के अंदर 3 स्ट्रोक में भरी गई थी, जब पिस्टन ऊपर की तरफ फोर्थ स्ट्रोक की तरफ जाता है तो वो तमाम तर गैसें आउट कर लेता है। यहां तक तो होगी कि एक नॉर्मल कंडीशन में पिस्टन जो है वो किस तरह से मूवमेंट करता है। यहां तक तो मैंने आपको पिस्टन की 4 सिंपल मूवमेंट बता दी, लेकिन अभी इसमें नॉकिंग किस जगह पे होती है इस चीज को देख लेते हैं। जब पिस्टन के अंदर फ्यूल और एयर का जो मिक्सचर है वो अच्छी तरह से बर्न नहीं होगा, वो अच्छी तरह से नहीं जलेगा, तो इंजन में नॉकिंग पैदा होगी। पिस्टन के अंदर फ्यूल और एयर का जो मिक्सचर होता है अच्छी तरह से क्यों नहीं जलता है, इसकी बेसिक क्या वजूहत हो सकती हैं, इनको भी जरा थोड़ा डीपली देख लेते हैं। बेसिकली प्री इग्निशन, अभी प्री इग्निशन और नॉकिंग जो है ना, ये 2 अलग अलग से टॉपिक हैं। इन दोनों की अलग अलग वजूहत होती हैं। पहले नॉकिंग और प्री इग्निशन के डिफरेंस को जान लेते हैं। प्री इग्निशन यानी वक्त से पहले जल जाना। अभी वक्त से पहले जब फ्यूल और एयर का जो मिक्सचर है वो वक्त से पहले जल जाएगा, यानी कि एयर और फ्यूल के मिक्सचर का वक्त से पहले जल जाना। अभी एयर और फ्यूल का मिक्सचर जो है वो कब जलता है? यानी कि जब पिस्टन सेकंड स्ट्रोक यानी कंप्रेशन स्ट्रोक में होता है। जब उसने नीचे से ऊपर की तरफ सेकंड स्ट्रोक में आता है, एयर और फ्यूल के मिक्सचर को वो कंप्रेस करता है, तो वो जब वक्त से पहले यानी स्पार्क प्लग के स्पार्क होने से पहले वो जल जाता है, तब इंजन में नॉकिंग आती है। अभी वो कौन सी वजूहत हैं जिन वजूहत पे वो वक्त से पहले जल जाता है? तो इसी चीज को प्री इग्निशन कहते हैं, यानी कि वक्त से पहले जल जाना। प्री इग्निशन भी कई वजूहत की बिना पे होती है, उन वजूहत को थोड़ा सा हम डिस्कस कर लेते हैं। इसकी पहली वजह यह हो सकती है कि जब एग्जॉस्ट वाल्व की तरफ से ज्यादा गर्म कार्बन के ज़रात जो हैं वो चैम्बर के अंदर जाएं, तो इनकी हीट से फ्यूल जो है वो वक्त से पहले बर्न हो जाता है। क्योंकि सेकंड स्ट्रोक में जब एयर और फ्यूल के मिक्सचर को वो कंप्रेस करके उस लेवल तक ले जाता है पिस्टन कि उसे हल्की सी हीट की जरूरत होती है, तो अगर वो उधर से एक भी कार्बन का जर्रा नीचे गिरा तो वो उसी टाइम ब्लास्टिंग हो जाएगी। सेकंड में हमारे पास आता है खराब क्वालिटी के स्पार्क प्लग। अगर आपकी गाड़ी के इंजन में लो क्वालिटी के स्पार्क प्लग हैं तो उनकी वजह से भी प्री इग्निशन हो सकती है, यानी कि फ्यूल का वक्त से पहले जलाव हो सकता है। अभी लो क्वालिटी के स्पार्क प्लग जो होते हैं उनमें कई इस तरह के इश्यूज आते हैं, उनकी टिप्स जो है वो ज्यादा हीट अप हो जाती है जिसकी वजह से प्री इग्निशन होती है। और सेकंड ये होता है कि जब स्पार्क प्लग ओवर लाइफ भी हो जाए, उनको ज्यादा इस्तेमाल भी किया जाए, तो उनके अंदर वाली जो बॉडी होती है वो खुल जाती है। जब उनकी अंदर वाली बॉडी खुल जाती है तो उसके अंदर फ्यूल जो है वो जमा हो जाता है। तो उस जमा शुदा फ्यूल को जब थोड़ी सी हीट मिलती है तो वो वक्त से पहले ही जल जाता है, जिसकी वजह से प्री इग्निशन होती है। अभी यहां तक इतना डीपली समझाने से मेरे ख्याल में आप लोगों को प्री इग्निशन और नॉकिंग का जो बेसिक डिफरेंस है और इनकी वजूहत जो है उनकी समझ आ गई होगी। अभी अगर आपकी गाड़ी में प्री इग्निशन या नॉकिंग अगर रहती है तो उससे
आपकी गाड़ी के इंजन पे क्या असरात मुरतब हो सकते हैं, इस चीज को थोड़ा सा देख लेते हैं। इंजन में नॉकिंग और प्री इग्निशन की वजह से और पिस्टन के इम्प्रॉपर मूवमेंट की वजह से बोर के अंदर डैमेजेस हो जाते हैं, जो बाद में मुख्तलिफ सूरतों में वो सामने आते हैं। कभी गाड़ी जो है वो धुआं मार रही है, यानी कि मुख्तलिफ किस्म की सूरतों में गाड़ी काम निकालती है। अभी ये जब तमाम तर कंडीशन इंजन के साथ चल रही है तो उसमें जो नॉक सेंसर लगा दिया गया है, उस नॉक सेंसर का क्या फंक्शन है, वो इसमें अपना कहां तक रोल प्ले करता है, उसको थोड़ा सा हम डीपली देख लेते हैं। नॉक सेंसर बेसिकली नॉक सेंसर इंजन को इस तरह की कंडीशन से बचाता है और कम फ्यूल प्रोवाइड करके हाई टार्क प्रोड्यूस करता है। और जब कभी इंजन में नॉकिंग का इश्यू आता है तो इसी में जो है वो नॉक सेंसर के सिग्नल्स को देखते हुए फ्यूल और इग्निशन को कंट्रोल कर, जिससे नॉकिंग का सेंसर काफी हद तक रिजॉल्व हो जाता है। नॉकिंग की बेसिक रीजन क्या होती है उनको भी थोड़ा सा देख लेते हैं। जिन गाड़ियों के इंजन हाई ऑक्टेन फ्यूल के लिए डिजाइन किए गए हैं, जब आप उन गाड़ियों में लो ऑक्टेन फ्यूल यूज करते हैं तो उस लो ऑक्टेन फ्यूल की वजह से गाड़ी में नॉकिंग का इशू आता है। क्योंकि लो ऑक्टेन जो फ्यूल होता है ना, वो वक्त से पहले बर्न हो जाता है। जब वो वक्त से पहले बर्न होता है तो ऑटोमेटिकली प्री इग्निशन होती है और उसके बाद जो डीपली मैंने आपको वीडियो में बताया सेम वही प्रोसेस होता है। सिलेंडर के अंदर ज्यादा कार्बन जो है ना वो जमा हो जाने से भी नॉकिंग का इशू आ सकता है। लो क्वालिटी स्पार्क प्लग, जैसे कि मैंने आपको बता दिया। इंजेक्टर की लीक होने की वजह से भी गाड़ी जो है वो इस तरह का इश्यू देगी, क्योंकि इंजेक्टर के लीक होने से ज्यादा फ्यूल इंजन में जाएगा और ज्यादा जब फ्यूल इंजन में जाएगा तो गाड़ी का टेम्परेचर जो है वो बढ़ेगा। जब टेम्परेचर बढ़ेगा तो वो उससे नॉकिंग करेगी। अगर वॉल सीट जो है वो टेढ़ी है, वो अपनी जगह पे ठीक तरह से एडजस्ट नहीं है, तो इसकी वजह से भी इस तरह का इशू आएगा। क्योंकि वॉल सीट टेढ़ा होने की वजह से एयर का जो बैलेंस है वो प्रॉपर नहीं रहता और मुख्तलिफ स्टॉक में वो नॉकिंग का बाइस बनती हैं। तो व्यूअर्स, उम्मीद है आप लोगों को हर चीज डीपली समझ आ गई है। मैंने तो कोशिश की है स्टेप बाय स्टेप हर चीज को डीपली आप लोगों के सामने रखूं, ताकि जो है वो डीपली आप लोगों को ईच एंड एवरीथिंग समझ में आ जाए। लेकिन इससे हट के भी अगर आप लोगों को किसी चीज की समझ नहीं आई है तो आप लाजमी कमेंट बॉक्स में कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। अपना और अपने पैरों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक लीजिए, दीजिए जी, अल्लाह हाफ़िज़।